दोस्तों क्या होगा अगर किसी छोटे से गाड़ी के ऊपर रोड रोलर चढ़ा दे। इस एक्सपेरिमेंट को किया है क्रेजी XYZ चैनल वालों ने। इस वीडियो का फुल क्रेडिट उन्हीं को जाता है। और दोस्तों इस एक्सपेरिमेंट को घर पे करने की कोशिश ना करें क्योंकि ये आपके लिए खतरनाक साबित हो सकता है। गाइस सबसे पहले अमित भाई की टीम ने एक गड्ढा खोदा और उसके अंदर लाल कलर की मारुति को रख दिया। गाइस जब तक मारुति गड्ढे के अंदर जा रहा है तो आप लोग इस वीडियो को लाइक कर दो और चैनल को सब्सक्राइब कर दो क्योंकि हमारे चैनल पे ऐसे एक्सपेरिमेंट वाले वीडियो आते रहते हैं। मारुति गड्ढे के अंदर रखने के बाद अमित भाई रोलर पर बैठ जाते हैं और अमित भाई ड्राइविंग स्टार्ट कर देते हैं, जैसे कि मैं आपको बैकग्राउंड में दिखा रहा हूँ। और दोस्तों आप देख सकते हैं गाड़ी की पूरी हालत खराब है। वीडियो पसंद है तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब।